आप भी बिलीव नहीं करेंगे कि एक सिंपल सी रेमेडी की वजह से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर हो सकती है। तो अभी के अभी इस वीडियो को सेव कर लें। तो आपने क्या करना है कि आपने 2 काली मिर्चें लेनी है, उसको अच्छे तरीके से आपने तवे के ऊपर हल्की आँच पे आपने रोस्ट कर लेना है ताकि वो क्रंची-क्रंची सी हो जाए। तो आपने किसी चीज़ की मदद से इसको अच्छे तरीके से क्रश कर लेना है इस तरीके से। आपने काली मिर्च का पाउडर नहीं लेना, आपने साबुत काली मिर्चों को ही थोड़ा-सा दादड़ सा करना है। तो आपने क्या करना है कि फिर इसमें थोड़ा-सा हनी ऐड कर लेना है। हनी जो है आप थोड़ा-सा ज़्यादा अमाउंट में भी डाल सकते हैं अगर आपसे काली मिर्चें वैसे नहीं खाई जाती तो। और आपने इसको डेली खाना है मॉर्निंग में भी और नाइट में भी। अगर आपसे 2 टाइम नहीं खाई जाती तो 1 टाइम तो लाज़मी आपने खाना है। उन लोगों के साथ लाज़मी शेयर करें जिनको ये मसला है।